जिंद के राजकीय महाविद्यालय के छात्र के एवं छात्राओं में अभी हाल ही में होने वाले लोकसभा चुनाव में मतदान करने के प्रति भारी उत्साह है। आज उन्होंने अनूठी पहल करते हुए हरियाणवी वेशभूषा पहन और ठेठ हरियाणवी अंदाज में आम जनमानस को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए गीत गाकर सुनाया और अपील की, सभी आने वाले चुनाव में अपने मत का प्रयोग करें ताकि देश में लोकतंत्र मजबूत है। युवा मतदाताओं ने अपने विचार साझा करते हुए बताया कि वे आगामी लोकसभा चुनाव में अपने मत का उपयोग करेंगे तथा उनका पहली बार वोट बना है। इसको लेकर वे काफी उत्साहित है कि उन्हें भी नई सरकार का गठन करने की जिम्मेवारी मिली है और वे इसे बखूबी निभाएंगे। महाविद्यालय के प्राचार्य एवं स्वीप कार्यक्रम के जिला प्रभारी डॉक्टर सत्यवान मलिक ने बताया कि युवा मतदाताओं को जागरूक करने के लिए महाविद्यालय प्रांगण में 5 बार शिविर लगाए गए व इस बार 600 छात्र एवं छात्राओं ने अपने मत बनवाए, जिसमें छात्राओं की संख्या अधिक है। नमस्कार सभी को, मैं सलोनी गवर्नमेंट जिंद कॉलेज की छात्रा हूँ और मैं पहली बार वोट डालने जा रही हूँ, जिसके कारण की मैं बहुत खुश हूँ। और हमारे वोट के जरिए ऐसी सरकार चुनी जाएगी जो कि देश को आगे लेके जाएगी और शिक्षा क्षेत्र में, कामयाबी क्षेत्र में और देश का भविष्य उज्जवल करेगी। थैंक यू। वर्ष भर हमारे इलेक्टोरल क्लब के द्वारा 5 के करीब हमने कैंप लगाए हैं और जिसमें युवा मतदाता, हमारा विद्यार्थी जो 18 वर्ष के करीब पहुँचने वाला था, उनको हमने एनरोल किया है, जिसमें से महिला जो छात्राएं हैं, छात्रा मतदाता, उनकी संख्या काफ़ी रही है और बढ़ चढ़ कर हमने इसमें काम किया है। तो काफ़ी संख्या में हमारा नया मतदाता इसमें जुड़ा है और लोकसभा का चुनाव आने वाला है, ये हमारे लोकतंत्र का पर्व है। मेरी सभी से गुजारिश है कि सभी मतदाता, खास तौर से युवा मतदाता, महिला मतदाता, इसमें बढ़ चढ़ कर भाग लें और उत्सव से मनाएं इसको, खुशी से अपना वोट डालें, निर्भीक होकर अपना वोट डालें, बेबाक होकर अपना वोट डालें, नहीं निकालना फिर किसी का खोट अगर नहीं गए डालने अपना वोट। इसमें पूरे साल में लगभग 600 के करीब हमारा वोटर, नया वोटर एनरोल हमने कॉलेज से किया है और इसमें जो महिला वोटर हैं उनकी संख्या लड़कों की संख्या से ज्यादा है। ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें आज प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।